मैं हूँ इंडिया ओपी, बाकी लोग है मेरे फर्स्ट कॉपी। अबे अपने औकात में रहकर बोल, ठीक है। मैं पाकिस्तान हूँ पाकिस्तान। तो चल बेटा आज देखते हैं कौन है तेरा असली बाप। हाँ हाँ चल आज देख ही लेते हैं। मैं हूँ इंडिया, इसलिए इंडिया वाले लाइक और सब्सक्राइब करो, नहीं तो इंडिया की बेइज्जती हो जाएगी। वो तो आज तेरी बेइज्जती होकर ही रहेगी। वैसे मैं पाकिस्तान हूँ पाकिस्तान। अच्छा बेटा मेरा पॉपुलेशन है पूरे के पूरे 145 करोड़, जो वर्ल्ड पॉपुलेशन फर्स्ट रैंक पर आता है। और तेरा? मेरा तो सिर्फ 23.1 करोड़ है, जो वर्ल्ड 5 नंबर पे आता है। अच्छा बेटा मेरी जीडीपी है $3.75 ट्रिलियन। और तेरी कितनी है? मेरी तुमसे 10 गुना कम, सिर्फ $376 बिलियन। हाँ तो ज्यादा इतना मत, मैं सबसे ज्यादा पसंद किए जाने वाले कंट्री हूँ और तुमसे एग्रीकल्चर और पढ़ाई लिखाई में भी आगे हूँ। तो उसमें क्या हुआ बेटा, मैं भी सबसे ज्यादा नापसंद किए जाने